नमस्कार दोस्तों। आज हम इस वीडियो में ट्रांसफार्मर की जो हमिंग साउंड होता है उसके बारे में डिटेल में डिस्कशन करेंगे। और अगर आपको वीडियो ठीक से समझ में आता है और अच्छा लगता है तो सब्सक्राइब और लाइक ज़रूर कीजिएगा। तो देखो वीडियो हम शुरू करते हैं। तो देखो जो ट्रांसफार्मर होता है उसमें क्या होता है, हमिंग साउंड होता है। और एक इम्पोर्टेंट बात याद रखो, जो ट्रांसमिशन लाइन होता है, ट्रांसमिशन लाइन में भी साउंड होता है और ट्रांसफार्मर में भी साउंड होता है। ट्रांसफार्मर में जो साउंड होता है उसको हम क्या कहते हैं, हमिंग साउंड कहते हैं। और जो ट्रांसमिशन लाइन में जो साउंड होता है उसको हम क्या कहते हैं, तो उसको हम क्या कहते हैं, हिसिंग साउंड कहते हैं। ये डिफरेंस याद रखो। ट्रांसमिशन लाइन में जो साउंड होता है उसको हम हिसिंग साउंड कहते हैं और ट्रांसफार्मर में जो साउंड होता है उसको हम हमिंग साउंड कहते हैं। तो ये हमिंग साउंड क्या होता है, क्यों प्रोडक्शन होता है, उसके बारे में आज हम इस वीडियो में डिटेल में डिस्कशन करेंगे। देखो जो हमिंग साउंड होता है ट्रांसमिशन लाइन में वो क्यों होता है, वो होता है मैग्नेटोस्ट्रिक्शन की वजह से होता है। वेरी वेरी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन में आता है हमिंग साउंड क्यों होता है, क्योंकि उसका आंसर क्या होगा, मैग्नेटोस्ट्रिक्शन की वजह से हमिंग साउंड होता है। तो ये मैग्नेटोस्ट्रिक्शन क्या होता है, देखो मैग्नेटोस्ट्रिक्शन क्या होता है। व्हेन ए फेरोमैग्नेटिक मटेरियल is placed in a magnetic field then its shape and size changes which is called magnetostriction। मीन्स जब किसी मैग्नेटिक फील्ड के अंदर, मान लो ये हमारा नॉर्थ पोल हो गया, ये साउथ पोल हो गया, उसके बीच में और जब हम क्या करेंगे, एक फेरोमैग्नेटिक मटेरियल को रखेंगे तो ये जो फेरोमैग्नेटिक मटेरियल है इसका शेप और साइज चेंज होता है। वेरी स्मॉल, बहुत कम शेप एंड साइज चेंज होता है, लेकिन चेंजेस होता है। उसी चेंजेस को हम क्या कहते हैं, मैग्नेटोस्ट्रिक्शन कहते हैं। तो देखो डिटेल में ट्रांसफार्मर में कैसे होता है। देखो मान लो ये हमारा ट्रांसफार्मर है, इस ट्रांसफार्मर में कोर होता है। देखो ये मान लो हमारा ट्रांसफार्मर की कोर है। ट्रांसफार्मर कोर में क्या होता है, बहुत सारा स्ट्रिप होता है। देखो ये एक स्ट्रिप, दो स्ट्रिप, तीन स्ट्रिप, ऐसे बहुत ज़्यादा स्ट्रिप रहता है। तो देखो ये ऊपर में एक स्ट्रिप है, उसके नीचे और एक स्ट्रिप है। तो दो स्ट्रिप के बीच में क्या होता है, प्रॉपरली इंसुलेशन होता है। याद रखना, दो स्ट्रिप के बीच में क्या होता है, प्रॉपरली इंसुलेशन होता है। तो देखो ये एक स्ट्रिप, उसके अंदर और एक स्ट्रिप, उसके अंदर और स्ट्रिप, तो सभी के बीच में क्या है, प्रॉपरली इंसुलेशन होता है। तो देखो ये ट्रांसफार्मर है। अगर हम इस ट्रांसफार्मर में क्या करेंगे, सप्लाई देंगे। ट्रांसफार्मर में हम तो सिर्फ एसी देते हैं, डीसी तो नहीं देते ना, सिर्फ एसी सप्लाई देते हैं। तो अगर हम इस ट्रांसफार्मर में एसी अल्टरनेटिंग करंट सप्लाई देंगे तो क्या होगा, देखो जो एसी होता है उसका वेव फॉर्म कुछ ऐसा ही रहता है। तो जीरो से शुरू होता है, जब जीरो से जाकर मैक्सिमम तक पहुंचेगा, इधर पहुंचेगा, तब क्या होगा, ये एक्सटेंड करेगा। ये जो मैग्नेटोस्ट्रिक्शन इफेक्ट है, इस इफेक्ट में क्या होता है, ये जो प्लेट है ये एक्सटेंड करेगा, मीन्स ये फैलेगा, फैलने के लिए कोशिश करेगा, बहुत कम फैलेगा लेकिन फैलेगा। फिर मैक्सिमम हो गया, उसके बाद क्या होगा, देखो मैक्सिमम, उसके बाद आखिर इधर जीरो है, जीरो पहुंचेगा। जब जीरो आएगा तब क्या होगा, जो फैला हुआ था, ये जो हमारा जो ये प्लेट जो फैला हुआ था, फिर वो क्या होगा, कॉन्ट्रैक्ट होगा, मीन्स सिकुड़ जाएगा। उसके बाद फिर मैक्सिमम आएगा, फिर फैलेगा, फिर जीरो जाएगा, फिर फैलेगा। तो ऐसा ही कंटिन्यूसली जब मैक्सिमम वैल्यू पहुंचेगा, फैलने के लिए कोशिश करेगा, फिर कॉन्ट्रैक्ट होगा, फिर एक्सटेंड होगा, फिर कॉन्ट्रैक्ट होगा ये मटेरियल। तो देखो जो हमारा एसी सप्लाई होता है इंडिया में, उसका फ्रीक्वेंसी कितना होता है, फ्रीक्वेंसी होता है 50 हर्ट्ज। मीन्स 1 सेकेंड में 1 सेकेंड 50 हर्ट्ज मीन्स क्या होता है, 1 सेकेंड में ये जो हमारा एसी वेव फॉर्म है 150 साइकिल कंप्लीट करेगा। अगर 50 साइकिल कंप्लीट करेगा, याद रखो, अगर 1 सेकेंड में 50 साइकिल कंप्लीट करता है, मीन्स 100 टाइम मैक्सिमम वैल्यू, 100 टाइम जीरो वैल्यू को क्रॉस करेगा। तो 1 सेकेंड में 100 टाइम मैक्सिमम वैल्यू पहुंचेगा और 1 सेकेंड में 100 टाइम जीरो वैल्यू को टच करेगा। तो इसीलिए 100 टाइम क्या होगा, 100 टाइम में एक्सटेंड करेगा, फैलेगा। ये जो मटेरियल है ये 100 टाइम फैलेगा, फिर 100 टाइम सिकुड़ेगा, जो 100 टाइम एक्सटेंड होगा, 100 टाइम कॉन्ट्रैक्ट होगा। तो ये इसीलिए क्या होता है, जो ये जो प्लेट होता है ये वाइब्रेशन होता है। देखो 1 सेकेंड में 50 टाइम एक्सटेंड हो गया, फिर कॉन्ट्रैक्ट हो गया, एक्सटेंड होगा, कॉन्ट्रैक्ट होगा। तो ये बहुत जो एक एक्सटेंड और एक कॉन्ट्रैक्ट बीच में जो टाइम होता है वो बहुत कम होता है। तो इसीलिए ये क्या होता है, हमें वाइब्रेशन जैसा मालूम होता है। और इस वाइब्रेशन से जो साउंड निकलता है उसको हम क्या कहते हैं, हमिंग साउंड कहते हैं। आई होप आप ये समझ गए होंगे। तो थैंक्स फॉर वॉचिंग।